morning, daddies. Good morning, mommies. Good morning, everybody. Good go.
Thank you.
Moment,
डॉक्टर। सीबीएसई सभी एप्लीकेशन लेकर छोटा शहर में ही तीन विद्यालयों का संचालन अपने हाथ में लिया और सफलतापूर्वक उनका संचालन भी हमने किया। एकेडमिक्स में हमने सीबीएसई के स्तर पर 10th और 12th पर संपूर्ण राजस्थान में श्रेष्ठ परीक्षा परिणाम हासिल किए। उसको बुलाया होगा अभी भाई हिमांशु अरोड़ा। ऑफिस आवर्स के बाद पिछले कई वर्षों से हम लोग साथ रहता है। शिक्षा के क्षेत्र में चिंतन करते समय हिमांशु जी कोटा के निवासियों को इंग्लिश स्पीकिंग का कार्य कर रहे थे, इंग्लिश स्पीकिंग सिखा रहे थे और हजारों विद्यार्थी, हजारों सिर्फ स्टूडेंट्स ही नहीं, कई सारे रिक्वेस्ट भी आपसे इंग्लिश स्पीकिंग सीख चुके हैं। एक दिन एक समय इसी बात की हम चिंतन कर रहे थे कि चर्चा आई कि हम लोग इतने सारे विद्यार्थियों को एकेडमिकली हमने इतने अच्छे मुकाम पर पहुंचा दिया, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं ये ठीस रहती थी कि हम मिशनरीज स्कूल से पीछे हैं। मिशनरीज से मेरा तात्पर्य आप लोग समझ रहे होंगे। उस दिन हिमांशु और हमने तय किया कि हम उनको पीछे छोड़ेंगे और उसी दिन तय किया कि एक छोटा सा स्कूल मिशनरीज का जो केजी के विद्यार्थियों के लिए होगा और उसमें हम वो स्तर हासिल करेंगे कि आगे जाकर इस शहर में ही नहीं संपूर्ण राजस्थान में हम एडमिशन किड्स के एडमिशन के लिए हम प्रायोरिटी बने। पिछले कालखंड में हमने वो दोनों स्थान खो दिए थे, लेकिन मैं फिर से बताना चाहूंगा कि हम खुशकिस्मत है कि नरेंद्र मोदी जैसे हमें प्राइम मिनिस्टर मिले हैं और आने वाला समय जो मोदी जी का टारगेट है कि पुनः भारत देश विश्व गुरु की स्थान हासिल करे। अभिभावक बंधुओं से निवेदन करूंगा कि आने वाला समय इस टारगेट को हासिल करने के लिए जो आज के विद्यार्थी हैं, हमें विश्वास भी दिलाना चाहता हूं कि अगले 2-3 वर्षों में मैगपाई स्कॉलर्स, लिटिल स्कॉलर्स और एमबी इंटरनेशनल स्कूल मिलकर इस शहर में वो स्थान हासिल करेगा कि जिसकी की हमने एक दिन सपना देखा था। मैं सभी अभिभावक बंधुओं से निवेदन करना चाहूंगा, हमारे निवेदन पर, विद्यालय के निवेदन पर आज संडे के रूप में आप यहाँ पर आए, सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, सभी के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं, धन्यवाद। थैंक यू सो मच सर फॉर योर ब्लेसिंग्स एंड थैंक यू सो मच फॉर योर जोशी। I welcome you all on the Magfest 2000. Lesson on saving nature. I would like to call Dhanvi Motwani, Ifzan Ansari, Aradhan Andwana on stage. Parents, can we get your claps, please? Thank you. Thank you. और आज के जमाने के बच्चे कहते हैं Thank you.
I'm sure you would have definitely made to be here because this is your own program. I welcome all the dignitaries sitting of the dais. Thank you very much for coming here. And I express my deepest gratitude for the privilege of addressing this annual function. The stage, the presence of mine here is just like a dream come true. I'd like to tell you how we started this. When I was in 8th grade, my father suffered from a disease called sciatica, and it persisted for 1.5 years. But my mother single-handedly ran the whole family easily. There was no problem. Through her hard-working nature, through perseverance. The same happened when I came to Kota in 2005. I met a beautiful girl, now my wife, Ruchita. She alone handled her whole family when they were in problem. I've seen my father, I've seen my father-in-law. In this age, they're still working hard. So I got this from the beginning, that whether you learn smart working, but let me tell you, no smart work can be ever accomplished without your hard work. Hard work is very important. Dear parents, I've got something for you also to tell. Being parents, we have to work hard. Whenever I meet any successful person, they all want their children to be successful, to be rich, to be sensible enough. And they know this very well, that only school cannot make them so, unless we work for them, unless we strive for them. I'm sure a little quality time to your kids can make them rise in their lives. I've heard so many people saying in my entire life that nowadays most of the kids are becoming adamant. They are becoming stubborn, obstinate. What to do? But let me make it very clear. Those who have achieved in their life something, they all were obstinate. They all were stubborn. बहुत सारे parents हमें ये कहते हैं कि आजकल के बच्चे जिद्दी बनते जा रहे हैं. हम क्या करें? हमारी नहीं सुनते. हमारी बात नहीं मानते. पर मैं आपको एक बहुत clear बात कर दूं कि इतिहास गवाह है. जिन्होंने आज तक दुनिया को बदला है, जिन्होंने आज तक देश को बदला है, वो सब बचपन में जिद्दी थे. तो अगर आपके बच्चे जिद्दी हैं, तो घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो लोग अपनी जिंदगी में कुछ करने वाले हैं. और अगर जिद्दी नहीं है, तो जिद्दी बनाइए. इसको संभालो आप. इधर दोनों के दोनों खा रहे हो, इसको संभालो ना. चाहिए
हेलो अरे भाई मेरे ओ भाई ये कुर्सी तो निकाल कर ले इधर बैठ जाओ यार I'm gonna make it.
मेरे चंद्र शामी दिल्ली अपा को आगे पंजाब दो ही लाइव देख रहे सारे मजा आ रहा है पर के साथ साथ
राजस्थान की हमारी धरोहर संस्कृति परंपरा का एक अनूठा प्रस्तुति कर अपने जीवन की शुरुआत के कैसे दो आने वाले समय में विद्यालय परिवार भाई तेरे चड्डे को फेमस कर रहे हैं इस होली के भावना अवसर पर सभी तरह से रंगों के साथ भराई का पात्र है जिन्होंने इन बच्चों को इतनी बेहतरीन शिक्षा के साथ संस्कृति और प्रशिक्षण देके गुणवत्ता युक्त इनके जीवन को संवारा क्योंकि ये बच्चे अभी खाली मटके हैं जैसे संस्कार इनमें डालेंगे जैसे विचार इनको आगे बढ़ाएंगे वही इनके जीवन के आधार स्तंभ बनकर भारत में अपना नाम रोशन करेंगे अच्छे विद्यालय की यही पहचान है युवा बच्चे हर क्षेत्र में उस विद्यालय का प्रतिनिधित्व करते हुए पहचान बनाए और उसका सारा श्रेय जाता है विद्यालय परिवार और उन संचालकों को संचालक गणों का विद्यालय में विद्यालय कर रहे विद्यार्थियों को अध्यापन करा रहे शिक्षा उनका ये महत्वपूर्ण दायित्व बन जाता है कि वह परिवर्तनशील शिक्षा के इस दौर में ऐसे शिक्षण से जुड़े ऐसी उच्च तकनीक युक्त शिक्षा उनको दे जिससे उनका कैरियर आने वाली चुनौतियों के सामने उनसे मुकाबला करके वो उस पर विजय हासिल प्राप्त कर सके और जब परिवर्तनों का दौर आने वाले समय का दिखाई दे रहा है उसमें निश्चित रूप से मैगपाई स्कॉलर्स विद्यालय के बच्चे भविष्य में इस विद्यालय का नाम रोशन करेंगे मैं इस पावन अवसर पर होली के इस मंगल अवसर पर सभी को बधाई शुभकामनाएं देता हूँ और ईश्वर से कामना करता हूँ कि मैगपाई स्कॉलर्स विद्यालय कोटा में नहीं पूरे राजस्थान में अपने शिक्षा की गुणवत्ता और संस्कृति के पर्याय के रूप में अपना स्थान बनाए आप लोगों ने मुझे बुलाया सम्मान किया इसके लिए मैं हृदय के अंतर से बहुत बहुत धन्यवाद आभार व्यक्त मिस्टर आशीष गोयल फ्रॉम मोमेंट्स अलाइव एंड ईच एंड एवरी काइंड ऑफ फोटोशूट खुशबू कोई जिस्म जैसे मैं चलती हूँ जी
देखता रह गया जाम दो और दोनों ही दो आतिशा आंखे या मैं कदे के वो दो बाब है आंखे उनको कहूँ या कहूँ ख्वाब है आंखे नीची हुई तो हया बन गई आंखे ऊंची हुई तो दुआ बन गई आंखे का शादु अली का दुलारा ख्वाजा मेरे ख्वाजा दिल में समझा शाहू का शादु अली का दुलारा ख्वाजा मेरे ख्वाजा sawari khaja mere khaja
Thank you.
What friendship they share. Yeah.
जाते हैं कहीं आपकी खामोशियां भी राज है आप से भी Up with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. With a bang bang. Bounce with it, girl. Dance with it, girl. Get with it, girl. With a bang bang. Come on, come on. Turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my hair, put my makeup. To the floor and me see your energy because me not play no hide and seek. What is it the thing you ever make me feel with, girl? Free! Cause anytime me whine and catch it, the selector pull it up and put it for repeat, girl. Up, up, me not touch a dollar in my pocket, cause nothing in this world ain't more than what you worth. I don't need no money. You worth more than diamond, more than gold. As long as I can feel the beat, make the beat just take control. As long as I keep dancing. Free up yourself, get out of control. Baby, I don't. Thank you.
हिमांशु अरोड़ा के परिवार एक अच्छी शिक्षा और संस्कार देने का काम। अब आवश्यकता इसी बात की है कि जो हमारा टैलेंट नया है और इस टैलेंट के भरोसे हम नए भारत बनाने की बात करते हैं। आज हमें गर्व होता है कि हमारी आने वाली पीढ़ी
20 साल बाद जो अपनी इस पीढ़ी को देख रहे, जब 20 साल बाद या 25 साल बाद ये पीढ़ी निकले, तुम सारे विश्व अंदर भारत का नौजवान और नौजवान व्यक्तियां भारत के अंदर नहीं, भारत के बाहर अपने टैलेंट के कारण, अपनी बौद्धिक क्षमता के कारण पूरे विश्व पर राज करें। और इसलिए आज दुनिया के अंदर इस बात का कंपटीशन, किसी जमाने में कंपटीशन हुआ करता था कि जनसंख्या कम करने का प्रतिस्पर्धा थी, लेकिन आजकल जनसंख्या रोकने के प्रतिस्पर्धा नहीं है। आज जो जनसंख्या इस देश की है, वो देश आने वाले कल की एक जोरदार बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ। देश और दुनिया के ख्यातिमान कवि सत्यनारायण जी सत्तर ने कल व्यापार संघ के कार्यक्रम में हमें संध्या में कही थी, व्हाट्सएप पे आप लोगों ने सुन रखा है और इस तरह से मेमोरी में नहीं आता, इसलिए मैं आपको पुनः दोहरा रहा हूँ। आप सब जवान है, आपके ऊपर बहुत जिम्मेदारी, आप पर हमें अभिमान है। आपके चेहरे पर मुस्कान रहे ये तो आप कर सकते हैं, क्योंकि उन्होंने जो कहा उसमें बीच की दोहराई ये थी कि आपके चेहरे पर मुस्कान है तो आपकी मुस्कान। Try our best to dress up.
Yeah.